हेलो दोस्तों, अमरेश 11 टेक चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं फिर आप लोगों के लिए नया टॉपिक लेकर के आया हूँ, नए वीडियो लेकर के आया हूँ। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, आप देख सकते हैं इस तरह से, ये हमारा एयर कंडीशनर है, स्प्लिट एयर कंडीशनर, जिसका आउटडोर में फ़ैन मोटर लगा होता है, जो कि काम नहीं कर रहा है, वर्क नहीं कर रहा है, फ़ैन मोटर नहीं चल रहा है। अगर कभी कभी थोड़ा सा चल भी जाता है, ऐसे स्क्रू ड्राइवर से जब हम इसे हिलाते हैं तो थोड़ा सा चल जाता है, लेकिन चलने के बाद फिर से वापस से बंद हो जाता है, फिर वापस से सिर्फ कंप्रेसर ही रन करता रहता है। इसके क्या फ़ॉल्ट हैं, स्टेप बाय स्टेप हम समझने वाले हैं, सीखने वाले हैं प्रैक्टिकल। वीडियो को कंप्लीट देखते रहिए, और कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप बेझिझक आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं उसका रिप्लाई जल्द से जल्द देने की कोशिश करूँगा। और उससे पहले मैं हमेशा की तरह बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक अमरेश 11 टेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए प्रैक्टिकल इसे हम चेक करते हैं, टेस्ट करते हैं, इसमें क्या फॉल्ट है। लगता है जहाँ तक कि इसका बेयरिंग ख़राब है, इस मोटर का, जो मोटर नहीं चल रहा है। तो बेयरिंग को भी कैसे लगाते हैं उसे हम प्रैक्टिकल आज हम सीखने वाले हैं कि मोटर में बेयरिंग कैसे, न्यू बेयरिंग कैसे डालते हैं। इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखते रहिए, बहुत ही यूजफुल होने वाला है। जैसे कि आप वर्कशॉप में देते हैं मोटर को, बेयरिंग को नया डालने के लिए, बेयरिंग आप खुद से भी लगा सकते हैं। सेम नंबर का बेयरिंग आप परचेस करके लाइए और सस्ते में, कम पैसे में आपका काम हो जाएगा। बेयरिंग लगाना बहुत आसान है, बहुत मुश्किल नहीं होता है। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं हम प्रैक्टिकल। तो ये है हमारे पास एयर कंडीशनर स्प्लिट टाइप आउटडोर। इसका फ़ैन हम देखते हैं, इसे घुमा करके आप देख सकते हैं इसका बेयरिंग पूरा ख़राब हो चुका है। ये बहुत ही थोड़ी देर चलता था, उसके बाद बंद हो जाता था। इसका बेयरिंग पूरा ख़राब हो चुका, टूट चुका है। क्योंकि आप साउंड सुन पा रहे होंगे, साउंड किस तरह से इसका आ रहा है घुमाने पर। तो इस मोटर को हम निकालेंगे, यहाँ से रिमूव करेंगे और इसका वेल्डिंग, इसका हम वायर देख रहे हैं आप, ये वायर हमने निकाल दिया अलग अलग। ये ब्लू कलर का वायर आप देख सकते हैं रनिंग है, और रेड कलर का स्टार्टिंग है, और ब्लैक कलर का वायर ये हमारा कॉमन है, जो कि छोटा कैपेसिटर जो हमारा अलग से लगा हुआ है फ़ैन मोटर को रन करवाने के लिए, वहाँ पर जो आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसका वायरिंग भी हम समझेंगे। इसका वायरिंग मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। यहाँ पर कॉमन लगेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉमन है, और छोटे कैपेसिटर में जो मेन सप्लाई दी गई है उसके साथ से वहाँ से हम रनिंग देते हैं, और उसके दूसरी तरफ जो होता है वहाँ से स्टार्टिंग हम निकालते हैं कंप्रेसर के लिए। तो इस तरह से इसकी वायरिंग होती है। अभी इस मोटर को हम यहाँ से निकाल लेंगे और इसकी बाइंडिंग, इसका हम बेयरिंग चेंज करेंगे। बेयरिंग कैसे चेंज किया जाता है वो भी हम सीख लेते हैं। बहुत ही आसान होता है इसका मोटर की वायरिंग करना। मोटर में 3 वायर होते हैं, एक है रनिंग, स्टार्टिंग और कॉमन। ये कंप्रेसर आप देख रहे हैं, ये रोटरी कंप्रेसर है। इस मोटर को हम खोलने के लिए मैं कैमरा थोड़ी देर बंद करना चाहूँगा, क्योंकि ऐसी जगह पे एसी लगा हुआ है जहाँ की कैमरा लगा करके हम इसे खोल नहीं सकते। इसका 3-4 इसके बोल्ट हैं, इसको खोल देंगे, ये मोटर बाहर निकल जाएगा बहुत ही आसानी से। इसको हम स्लाइड रिंच से या फिर साइज जो भी नट का साइज़ है उससे हम खोलेंगे। खोलने के बाद मोटर इसका बाहर निकल जाएगा। इसकी बैंडिंग, अब देखिए इसकी बैंडिंग होती, निकाल ली हमने मोटर। अब देखिए इसको हम हाई स्पीड में दिखा रहा हूँ, क्योंकि इस स्पीड में आप इस मोटर को खोलेंगे। मैं जल्दी जल्दी दिखा रहा हूँ क्योंकि इसके लिए पार्टिकल एक अलग से वीडियो बनाऊँगा। मैं जल्दी जल्दी आपको दिखा रहा हूँ इसमें कि इसका बेयरिंग लग रहा है। बेयरिंग को निकालेंगे और बेयरिंग को इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद रोटर, हम इसे रोटर को निकालेंगे, यहाँ पर लगाएंगे, वापस से इसे हम फिट कर देंगे। ये हाई स्पीड में है, धीरे धीरे बताया जाएगा कि मोटर में कैसे हम बेयरिंग को लगाते हैं। चेक हो गया ये, अभी कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर हमें इंस्टॉल करना है वापस से आउटडोर में। तो इसके लिए वायरिंग हमने, देखिए वायरिंग हमने कर दी है। जो ब्लू कलर का वायर है ये हमारा स्टार्टिंग है, और जो रेड कलर का वायर आप देख सकते हैं ये रनिंग है, और ये ब्लैक कलर का वायर जो है ये कॉमन है। और हमने एक टेप लगा करके काट कर दिया था वायर, जो छोटा था ये कॉमन है, ब्लैक कलर का वायर, इसे हमने लगा दिया। अब इसे हम स्टार्ट करके देखेंगे कि कैसा चल रहा है, क्योंकि इसमें एक फ़ॉल्ट और है, उसे भी हम समझेंगे। एक फ़ॉल्ट और, इसमें 2 फ़ॉल्ट थे।
इस आउटडोर में। अब देखिए इसे हम वेट करते हैं थोड़ी देर स्टार्ट होने के लिए, क्योंकि हमने स्टार्ट करने के लिए भेज दिया है। अब यहाँ पर घुमा करके देखेंगे, ये तो फ्री हो चुका है बेरिंग, लेकिन अभी भी इसमें एक फ़ाल्ट है, उसे भी हम समझेंगे अभी कि क्या फ़ाल्ट है। एक तो बेरिंग ख़राब था, दूसरा एक कैपेसिटर इसमें ख़राब था। कैपेसिटर इसका वीक हो चुका था, क्योंकि लोड ले करके इसका कैपेसिटर बिल्कुल ख़त्म हो गया था, बिल्कुल वीक हो गया था। बहुत धीरे धीरे इसका फ़ैन स्पीड था। अब इसे स्टार्ट करवाएंगे हम, और थोड़ा सा अभी रन करेगा, रन करने के बाद फिर से वापस से बंद हो जाएगा। तो यहाँ पर घबराने की ज़रूरत नहीं है कि एक बार हमने बनवाया, एक बार हमने सही किया, फिर से प्रॉब्लम आ गया। कोई बात नहीं, प्रॉब्लम है तो इसे फिक्स करिए। अब देखिए स्टार्ट हो चुका है। अब ये फ़ैन मोटर चल रहा है, ये आपको दिख रहा है कि बंद है, लेकिन ये बंद नहीं है, चल रहा है। अभी भी बंद होगा अभी तो मैं बताऊंगा। ये चल रहा है, देखने में कैमरे में ही ऐसे दिख रहा है कि ये बंद है, लेकिन ये बंद नहीं है, चल रहा है। अभी देखिए थोड़ी देर के बाद ये बंद हो जाएगा फिर से वापस। अभी चल रहा है मोटर, और कंप्रेसर भी हमारा चल रहा है, लेकिन थोड़ी देर के बाद ये, अभी देखिएगा ये बंद हो जाएगा फिर से। ये देखिए वापस से बंद हो गया फ़ैन मोटर। अब इसमें क्या फ़ाल्ट है उसे हम समझेंगे। इसका कैपेसिटर वीक है, मैं साथ में चेंज करके मैं दिखा नहीं सकता। ये देखिए कैपेसिटर हमने बदल दिया। कैपेसिटर जो साइड में रखा हुआ है वो पुराना कैपेसिटर है, नया एक कैपेसिटर 3UF का हमने लगा दिया। इसमें 3UF का कैपेसिटर लगा दिया, और वायरिंग भी हमने कंप्लीट कर दी। अब वापस से इसे हम बंद कर देते हैं एसी को, क्योंकि ये इतना ही फॉल्ट था इसमें, ये कंप्लीट हो चुका है। कैपेसिटर एक तो ख़राब था, दूसरा बेरिंग ख़राब था, और बेरिंग ख़राब होने की वजह से कैपेसिटर को चूस लिया था पूरा कैपेसिटर, इसकी वजह से बैठ गया था, ख़राब हो गया था। ये कैपेसिटर हमने लगाया नया, और उसी जगह पे हमने इंस्टॉल कर दिया, और पुराना कैपेसिटर हमने, आप देख सकते हैं सामने, वो निकाल दिया हमने। ये फॉल्ट होते हैं स्प्लिट एसी में, बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है, वहाँ पर घबराने की ज़रूरत नहीं है। स्प्लिट एसी कोई भी ख़राब हो, उसे दिमाग को अपने स्थिर करके उस फॉल्ट को समझें और उसे फाइंड आउट करें, उसके बाद उसे फिक्स करें। कोई बहुत बड़ा फॉल्ट नहीं होता है इसमें। देखिए एक कॉन्टेक्टर लगा हुआ है, सिंगल पोल कॉन्टेक्टर, 2 कैपेसिटर लगे हुए हैं, एक कंप्रेसर का कैपेसिटर है, और एक फ़ैन मोटर का कैपेसिटर है। ये 2 कैपेसिटर लगे होते हैं, कॉन्टेक्टर लगा है, सिंपल सा वायरिंग है इसमें, 2 टन का एसी है। इस कैपेसिटर को तो हम बाद में चेक करेंगे। ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ चेक करने के लिए कि कैपेसिटर कैसे चेक किया जाता है। आप उससे बहुत ही आसानी से वीडियो देख करके, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, या फिर ऊपर आई बटन में फ्लैश हो रहा होगा, वहाँ से क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं और सीख सकते हैं कि तो मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा कि इस एयर कंडीशनर में आउटडोर में क्या फ़ाल्ट था और इसे कैसे सॉल्व करेंगे, और बेयरिंग को कैसे हम डालते हैं मोटर के अंदर। नया बेयरिंग अगर टूट गया है, ख़राब हो गया है बेयरिंग, और नया बेयरिंग हम कैसे इंस्टॉल करते हैं, कैसे डालते हैं, आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई क्वेश्चन रह जाता है, कुछ समझ में ना आया हो, तो बेझिझक आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जल्द से जल्द देने की कोशिश करूँगा। तो ये छोटा सा वीडियो था। लास्ट में फिर से बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक अमरेश 11 टेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें, और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसी यूजफुल वीडियो हमेशा लेकर के आते रहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही था। अगले वीडियो में फिर जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।